जय जिनेंद्र। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कि बीपी के लिए कौन सा नमक फायदेमंद है और छोटे बच्चों के लिए एक घरेलू नुस्खा जिनको कोल्ड और कफ है और जिन लोगों को रात को सोने में प्रॉब्लम है वो क्या कर सकते हैं। ब्लड प्रेशर जो है वो रिवर्सिबल है, वो ऑटोमेटिकली क्योर हो सकता है। ऐसा नहीं कि ये क्रोनिक डिसीज है, ये क्योर हो सकता है। और ये एक अपनी लाइफस्टाइल की वजह से भी ब्लड प्रेशर हो सकता है, जैसे कि ज़्यादा स्ट्रेस, अल्कोहल, स्मोकिंग या फिर ज़्यादा कॉफ़ी या चाय आप ले रहे हो और या तो फिर ज़्यादा तला फला आप ज़्यादा खा रहे हो जिससे आपका शुगर इंटेक भी आप ज़्यादा उसमें यूज़ कर रहे हो और एक्सेसिव रिफाइंड ऑयल आप यूज़ कर रहे हो या ग्रेन्स, ये सब ज़्यादा तक आपकी और लाइफस्टाइल बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें। ये सारी चीज़ें से ब्लड प्रेशर बढ़ जाती है। तो ब्लड प्रेशर में आपको आयोडाइज नमक जो है वो नहीं लेना है, क्योंकि आयोडाइज नमक में सोडियम की मात्रा ज़्यादा रहती है और अगर आप सोडियम की मात्रा ज़्यादा वाला नमक लोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी जो बीपी है वो इंक्रीज होती रहेगी। तो आपको स्विच करना है आपको पिंक सॉल्ट पे, जैसे कि हिमालय का पिंक सॉल्ट आता है मार्केट में, आपको मिलता है, वो अवेलेबल है। तो उससे ही आपका खाना बनाना है जिनको भी हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत है, जिससे जब आप पिंक सॉल्ट यूज़ करोगे आपके खाने में तो उसमें मात्रा होती है पोटेशियम की, और पोटेशियम आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहता है। जिनको भी बीपी हाई है वो ऑटोमेटिकली आपकी जो बीपी हाई वालों को लो कर देती है बीपी। तो पोटेशियम इनटेक बहुत अच्छा रहता है, जो भी आप और कोई डाइट में भी आप इंक्लूड कर सकते हो जिसमें पोटेशियम इनटेक अच्छा है, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो बीपी हमेशा हाई रहती है वो लो में कन्वर्ट हो जाती है। अब हम बात करेंगे होम रेमेडी, जिन बच्चों को कफ और कोल्ड की शिकायत है। 1 साल के बच्चे या उससे ऊपर उम्र के बच्चों को भी आप ये दे सकते हो। इसमें 5-6 तुलसी के पत्ते, 2 लवंग, और इसमें आपको दोनों को मिक्स करना, पीसना है। उसके बाद इसमें चुंटी भर काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा 1 टीस्पून आप कह सकते हो पानी ऐड करो। और अगर बच्चा 1 साल के अंदर है तो आप शहद मत दीजिएगा उसको, और अगर बच्चा 1 साल के ऊपर है तो आप उसमें शहद ऐड कर सकते हैं। और ये मिक्सचर को आपको दिन में 2 बार देना है सोने से पहले, क्योंकि सोने से पहले आप दोगे और बच्चा ये मिक्सचर लेके सो जाएगा तो इसके लिए कफ और थ्रोट को बहुत आराम मिलेगा और जितना भी म्यूकस रहेगा वो भी रिमूव होने में मदद। स्लीपिंग प्रॉब्लम जिसको भी है, जो रात को गहरी नींद नहीं आ रही है या फिर रात को नींद ही नहीं आती, उन लोगों के लिए मैं ये बता सकती हूँ कि आप जो घी है वो आपके पैरों के तलवे के नीचे आप घी मालिश कीजिए। दोनों पैरों के जैसे आप घी मालिश करोगे, जो पैर है वहां पर पूरा जो ये पोर्शन है वो एक्यूपंक्चर है, जितने भी पॉइंट्स होंगे जैसे आप मसाज करोगे ऑटोमेटिकली आपकी जो स्लीपिंग प्रॉब्लम चल रही वो इम्प्रूव होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपको घी से प्रॉब्लम है या उसकी स्मेल से आपको प्रॉब्लम है तो आप कोकोनट ऑयल भी यूज कर सकते हो। रात को सोने से पहले 5-5 मिनट तक आप मसाज दीजिए दोनों पैरों के नीचे, और आप ये यूज करके देखिए आपकी स्लीपिंग हैबिट जो है वो बहुत इम्प्रूव हो जाएगी। थैंक यू।